नमस्ते दोस्तों, इस हफ्ते हम पेश कर रहे हैं रेसिपी सुक्का चिकन की, जिसमें हमने दोनों विकल्प नारियल और बिना नारियल के इसे कैसे बनाते हैं ये बताया है। पहले चिकन को मैरिनेट करते हैं। 500 ग्राम बोनलेस या विद बोन चिकन में मिलाएं आधा टीस्पून नमक, आधा टीस्पून हल्दी का पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, एक टीस्पून काली मिर्च यानी कि ब्लैक पेपर पाउडर, एक टेबलस्पून तेल। हमने यहाँ नारियल के तेल का इस्तेमाल किया है, पर आप कोई भी और खाने के तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छी तरह मिक्स करें और कम से कम इसे आधे घंटे तक फ्रिज में रखें। अब तैयार करते हैं सुक्का चिकन मसाला। मध्यम आंच पर 2 टेबलस्पून तेल गरम करें। यहाँ पर भी हमने नारियल के तेल का इस्तेमाल किया है, पर आप कोई और खाने के तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। पहले गरम तेल में उतारें 1 टीस्पून राई, फिर 1 टीस्पून जीरा, 2 टीस्पून सौंफ, 1 टेबलस्पून उड़द दाल, करीब आधे मिनट तक स्टर करें और फिर मिलाएं 10 कुचले हुए लहसुन के लौंग। कड़ी पत्ता करीब 20, दो मध्यम आकार के कटे हुए प्याज। प्याज में चमक दिखने तक स्टर करें, फिर मिलाएं 2 मध्यम आकार के कटे हुए टमाटर। टमाटर नरम होने तक स्टर करें और इन्हें पकने दें। फिर मिलाएं 1 टीस्पून नमक, 1 टीस्पून हल्दी का पाउडर, 1 टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, 1 टेबलस्पून मैंगलोरियन बाफट मसाला। ये किसी भी मैंगलो स्टोर या ऑनलाइन भी उपलब्ध है। बाफट मसाला नहीं हो तो 1 टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर और डाल दें। फिर मिलाएं 1 टीस्पून शक्कर, 1/2 कप घिसा हुआ नारियल। अगर आपको नारियल नहीं पसंद हो तो 1/2 कप भुनी हुई मूंगफली को पीस कर इसमें डाल सकते हैं। अच्छी तरह मिक्स करें। पचास ग्राम भुने हुए चावल का पाउडर डालने से स्वाद बढ़ता है, पर यह ऐच्छिक है। अब पकाते हैं मैरिनेटेड चिकन को। मध्यम आंच पर 1 टीस्पून तेल कढ़ाई पर पोंछ लें। इसमें उतारें मैरिनेटेड चिकन, अच्छी तरह स्टर करें। और ढककर चिकन को कम से कम 5 मिनट तक पकने दें। फिर मिलाएं पहले तैयार किया हुआ मसाला। अच्छी तरह मिक्स करें। और मिलाएं 1 टीस्पून गरम मसाला। आखिर में इसमें डालें 1/2 नींबू का जूस और करीब 1/2 कप कटा हुआ ताजा हरा धनिया। और ये हो गया तैयार आपका चिकन सुक्का। आशा करते हैं आपको हमारे वीडियोस देखना पसंद है। अब तक आपने ना किया हो तो फूड कमराडरी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।